हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अब मैंने विंटर के लिए क्या सेलेक्ट किया है मीशो से, आप देख सकते हैं। मैं आपको उसको दिखा देती हूँ। ये हम विंटर में ड्रेस कैरी कर सकते हैं। ये 348 की है। प्राइस अप डाउन होते भी रहते हैं फ्रेंड्स, कभी कभी इससे कम भी हो सकता है। तो ये है एक ड्रेस, वेलवेट ड्रेस। बस एक चीज़ दिक्कत हुई मुझे, मैंने ब्लू कलर मंगाया था, इन्होंने ये कलर भेजा, बस थोड़ा ये ही मुझे बुरा लगा। अदरवाइज़ ड्रेस बहुत अच्छी लगी। आप देख सकते हैं, मैंने पहन के भी दिखा रही हूँ आपको। 348 की है। ट्रू टू पिक्चर, फिट टू परफेक्ट, लव टू क्वालिटी। अच्छा लगे तो जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय।